بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم مع عذاب القبر اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. چلیے کہاں سے پڑھے تھے؟ وفی هذا الكلام قد نبه على فائدتين. وفی هذا الكلام سے اشارہ کس کی طرف ہے اس کو ذرا سے دیکھنے کی کوشش کریں. عبارت ہے نا فلأن كل تصديق لابد فيه من ثلاث تصورات. یہاں سے لے کر نیچے متن کی عبارت دیکھ لیں آپ, متن میں موجود ہے. لأن كل تصديق لابد فيه من تصور المحكوم عليه إما بذاته أو بأمر صادق عليه. یہاں سے ایک فائدہ بیان ہوگا. اس کے بعد والحكم لامتناع الحكم, یہاں سے کیا ہوگا؟ دوسرا فائدہ ہوگا. اس عبارت کو اچھے سے سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس پہ بہت سارے چیزیں تفسیریں میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, انشاءاللہ نظر آئے گا. کوشش کرتے ہیں کچھ نہ کچھ بتانے کی. کیا ہو رہا بھائی؟ چلو, دو فائدے کی طرف اس کلام میں اشارہ ہے. دو فائدے کیا ہیں؟ ان دونوں ہی فائدوں کو یہاں سے یہ بیان کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے, نمبر ون, ان استدعاء التصديق تصور ال. اب ذرا یہ بتاؤ یہ کیا پڑھا جائے گا, تصور المحکوم علیہ یا تصور المحکوم علیہ؟ استدعاء کا کیا بنے گا؟ مفعول بھی. تصدیق خبر آگے آ رہا ہے, لیسا مانا. تصدیق کا محکوم علیہ کے تصور کا تقاضا کرنے کا یہ معنی نہیں ہے کہ وہ محکوم علیہ کی تصور کا تقاضا تصدیق, کیونکہ یہ کریں گے مولانا اس مالا کہتے. تصدیق محکوم علیہ کے تصور کے تقاضا کرنے کا یہ معنی نہیں ہے کہ وہ محکوم علیہ کی کنہی حقیقت کے ساتھ تصور کا تقاضا کر رہی ہے. ٹھیک ہے. حتی لو لم یتصور حقیقت الشیء لم تنعل حکم علیہ, یہاں تک کہ اگر شے کی حقیقت کا تصور نہ کیا جائے تو اس پر حکم ممتنع ہو جائے, اس بات کا تقاضا نہیں کرتی ہے. کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ پیچھے جو عبارت گزری ہے اس عبارت سے دو اہم فائدے ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی چیز پر جب حکم لگاتے ہیں تو ایک تو موضوع بنے گا, دوسرا معمول بنے گا. تو موضوع کے اوپر جو حکم لاگو کی جاتی ہے تو موضوع کے بارے میں کچھ نہ کچھ پتہ تو ہونا چاہیے. زید کے بارے میں پتہ ہے, اس پر ہم نے حکم لگا دیا زید القائم. زید کی حقیقت کے بارے میں منطقی طرز پر پتہ ہے کیا ہے, حیوان ناطق کے بارے میں ماں تشخص آئے گا. اب کچھ ایسے بھی ہیں جو موضوع بن تو رہے ہیں لیکن جن کے بارے میں حقیقت ہمیں کچھ پتہ ہوتا نہیں ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے, کوئی جانتا تھوڑی ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے, ماہیت کیا ہے, کچھ سے کچھ نہیں پتہ. خود انسان کی حقیقت کیا ہے, ماہیت کیا ہے, یہ تو بنواشوں نے ایسے ہی بنا دیا, منطقیوں نے کہ یہ ہے وہ فلاں ٹھکانا ہے. حقیقت کے بارے میں پتہ نہیں ہے. تو کسی بھی چیز پر کسی کو اگر لاگو کر رہے ہیں, جس پر لاگو کیا جائے اور جس کو لاگو کیا ہے, کہ ان کے درمیان کوئی جو کوئی نسبت ہوتی ہے جو پیچھے پڑ چکے ہیں آپ عروج عوارض ذاتیہ کے تحت. ٹھیک ہے. اب جو چیز ہے جس پر لاگو کی جا رہی ہے اس کے بارے میں پہچان کبھی تو حقیقتاً ہوگی اور کبھی کبھار کچھ ایسے امر کلمات ہوں گے, عبارتیں ہوں گی جو اس کی حقیقت کے بارے میں پتہ دل ہم کے دے دے گی, گویا کہ حقیقت تک رسائی ہماری نہیں ہو سکتی ہے. کچھ مثالوں سے خود یہ بیان کریں گے, دیکھتے ہیں خود بخود واضح خود کر رہے ہیں. وہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو آیا نا اما بذاتہ, تو اسے اشارہ کیا ہے کہ جس کے اوپر کوئی چیز لاگو کی جا رہی ہے کبھی کبھار ایسا ہوگا کہ اس کی پوری حقیقت کے بارے میں ہمیں پتہ ہوگا. ٹھیک ہے. سب نے کہا ارے انسان ہوں حیوان ناطق, تو انسان کی پوری حقیقت کے بارے میں ہمیں پتہ ہے, ذاتی اعتبار سے حیوان ناطق. دیکھ, اچھا کبھی کبھار ایسا بھی ہوگا کہ کچھ ایسے اسماء ہوں گے جن کی حقیقت کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہوگا. دونوں ہی کی مثال خود یہ دیں گے, خود واضح کریں گے. دیکھو ایسا کیوں مانیں گے, اگر ایسا نہیں مانیں گے تو کیا ہوگا؟ اگر کسی ذات کے بارے میں جب تک اس کی حقیقت کنی حقیقت سے اس کا پتہ نہ چل جائے, کنی حقیقت مطلب ذاتیات کے ذریعے سے, تو ایسی صورت میں اس پر اگر حکم نہ لگائیں تو کچھ مثالیں ایسی ہیں
जिनमें हम हुक्म तो लगा रहे होते हैं लेकिन उनके बारे में कुछ हकीकत का कुछ पता पता नहीं होता, तो वो फिर वो मिसालें हमारे दरमियान सही नहीं होंगी। फिर अगर ये आप कैद लगा दें कि जब तक किसी हकीकत के बारे में मुकम्मल तौर से पता ना हो जाए तब तक उसके ऊपर कोई हुक्म लागू नहीं होगा, तो बहुत सारी मिसालें ऐसी आएंगी जो क्या हो जाएंगी, छट जाएंगी, हालांकि वहाँ उन अशिया पर कुछ चीज़ों का हुक्म लागू किया गया है, दाखिल किया गया। मिसाल से खुद बता रहे, देखिए क्या कहना चाह रहे। तस्दीक का मकमले के तसव्वुर का तकाजा करने का माना ये नहीं है कि तस्दीक मकमले की तसव्वुर का तकाजा कर रही है कुनी हकीकत के साथ, इस तौर पर कि अगर शय की हकीकत का पता ना चले तो उस पर हुक्म महाल मुमतने हो जाए, हो गया। बल्कि मुराद क्या है, बलिल मुराद अन्नहु यस्तदई तसव्वुरहु बिवजहि मा इम्मा बिकुनी हकीकतिही औ बिअम्रिन सादिकिन अलैहि, बल्कि मुराद ये है कि माँ की तस्दीक जो है मकमले का तसव्वुर कर ले किसी भी तरीके से। अब एक है बिकुन ही हकीका, बिकुन ही बिलवज बेवज ही, चार तरीके से चीज़ें नज़र आती है जो आपने पढ़ा ना मौरिफात के अंदर, उन्हीं को ही चार नाम उठा के दे दें तो निकल के बात आगे आ जाएगी। हद ताम, हद नाकस, रस्म ताम, रस्म नाकस, यही बात जो मैंने समझी अपने इस आपको अर्ज़ कर रहा हूँ। तो चार वो हैं, चार नाम इसके आ जाएंगे, बिकुन ही बिल्कुन, बिकुन ही, बिलवज बिवज ही। तो बिल्कुन है बोलेंगे तो भाई हद ताम हो जाएगा, अब बिकुन ही हद नाकिस, उसके बाद क्या है बिलवज रस्म ताम, बिवज ही उसमें नाकिस, चलो तो दोनों कंडीशन हो जाएगी। आगे लिखा इम्मा बिकुन ही हकीकत ही, या कुन हकीकत से ज़ात के बारे में पता चल जाए, या ऐसे अम्र के जरिए से जो अम्र क्या हो जाए उस पर सादिक है। अच्छा ये मुराद क्यों है, तवज्जो है, इबारत से यही मुराद क्यों है, इम्मा बेदाती है और या मिन सादिकिन अलैहि, इस पर दलील क्या है आगे जिक्र करते हैं। फ़ैन्ना नहकुमु अलल अशियाई, या अला अशिया, अगर आप किताब में इफ़लाम दाखिल नहीं तो ला नारिफु हक़ाइक़हा, क्योंकि कुछ चीज़ों पर हम हुक्म तो लागू करते हैं लेकिन उनकी हकीकत के बारे में हमें कुछ भी अता पता नहीं होता है। लसना अला शई मिन्हा, जैसे मिसाल, जैसे हम वाजिबुल वजूद पर इल्मो कुदरत का हुक्म लगाते हैं, हमने कहा कि अल्लाहु आलिमुन या आलिमुन, अल्लाहु कदीरुन, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर आलिम व कदीर का जो हुक्म लगाया हमने, महमूल बनाया, तो क्या अल्लाह तआला की हकीकत के बारे में किसको पता है, नहीं पता है। कैसे पता चला कि क्या है, दुनिया की चीज़ों में गौर किया तो कोई ना कोई खालिक मालिक है, तो हकीकत के अतबार से हमें पता नहीं, ठीक है। अच्छा उसके बाद दूसरा आया है आला अशिया, उसके बाद आगे उसी पर अतफर है, कमान हकम आला वाजिबुल वजूद पर अतफर है, वाला शबहिन नराहु मिन बई, शबहन के मतलब कहते हैं ऊपर से नज़र आने वाली चीज़ क्या होता है, दूर से जो नज़र आए धुंधला सा दिखे, वाजे ना हो, तस्वीर है कुछ भी और है, दूर से नज़र आने, जैसे शबह पर हम हुक्म लगाएं आला शबहिन और दूर से आने वाली तस्वीर पर हुक्म लगाते हैं, जिसे हम कहाँ कहाँ से देखते हैं, दूर से हमें नज़र आ रहा होता है, बहुत दूर से हम देख रहे हैं कि आगे की तस्वीर है, क्या लगाते हैं, बयान नहु शागिल हय्यिज़ मुअय्यन, के वो जो दूर से नज़र आने वाली तस्वीर है वो एक मुअय्यना जगह को घेरे हुए है या घेरने वाली है। तो इस तरह की चीज़ें पर हम हुक्म लगा रहे होते हैं, अगर आप ये कैद लगा दें कि बिज़ात ही मकमले का तसव्वुर का तकाज़ा कर रही तस्दीक, तो ऐसी सूरत में क्या ख़राब लाजिम आएगी कि ये सारे जो मिसालें हैं वो दुरुस्त ना हो, हालांकि मिसालें क्या हैं दुरुस्त हैं, तो पता चला कि बिज़ात ही मुराद नहीं है, बिज़ात ही के साथ साथ बेअमरिन सादिकिन अलैहि भी मुराद है। आगे लिखा है फलो कान अल हुक्म अला शय मुस्तदईयन लि तसव्वुर अल महकूमी अलैहि बिकुन ही हकीकत ही लम यसिह मिन्ना अमसाल हाज़िही अल अहकाम, और अगर किसी शय पर हुक्म इस बात का तकाजा करने वाली हो कि महकूम अली का तसव्वुर कुनी हकीकत से हो तो इन जैसी मिसाल, ये जैसी इन जैसी मिसालें हम हमारे दरमियान से सही नहीं होती, हमारे जानब से सही नहीं होती। कौन जैसी मिसालें, वाजिबुल वजूब पर क्या है इल्म व कुदरत का हुक्म लगाना और दूर से नज़र आने वाली तस्वीर, ये ढांचे पर क्या कुछ भी, ये इतना कहना कि हुआ शागिलुन लिल हय्यिज़िल मुअय्यन, हुआ के ज़रिए से जो आप खबर देने जा रहे हैं इसको महकूम वाले जो बना रहे हैं
ये तो ऐसी सूरत में तस्दीक मकबूले के तसव्वुर का तकाजा करती है, तो उसका यह मतलब ये नहीं आएगा उसकी हकीकत के अतबार से तकाजा करती है, वरना क्या होता हुक्म फिर ये दुरुस्त है। तो इस्तेमाल से क्या समझ में आया कि बेसात ही मुराद नहीं है बल्कि क्या है बेआमिन साजिकिन। चलो एक फ़ायदा तो ये हो गया, दूसरा फ़ायदा थोड़ा सा आपने इस पर हवाला कुछ बातें पढ़ ली थी पीछे, फिर यहाँ पे इरादा किए देता हूँ। पीछे आपने पढ़ा था कि हुक्म के दो माने आते हैं, याद आ रहा है? हुक्म के दो माने आते हैं, कौन कौन? नस्बत हुक्मिया और इकाए नस्बत या इंतजाय नस्बत। कहाँ है भाई पीछे पढ़े हो गए? हाँ वाइंदा ये है ना, वरुबमा या सुर इदराक नस्बत हुक्मिया बिदून हुक्म, इस तरह की बात पीछे आई हुई थी, तुम्हारे मैंने बताया था कि नस्बत हुक्मिया और हुक्म के दरमियान थोड़ा सा फ़र्क है, जहाँ जहाँ हुक्म होगा वहाँ क्या होगा हुक्मिया, लेकिन जहाँ जहाँ नस्बत हुक्मिया हो जाए वहाँ हुक्म, इस तरह की बात पीछे आई हुई थी, इसको और अच्छे से थोड़ा सा देख लीजिएगा। अब यहाँ पर आते हैं, उसी से मिलती जुलती बात है, कहना चाह रहे हैं कि दो जगह मतन में हुक्म का लफ्ज़ आया, वल हुक्म इल्तनाइल हुक्म। सर उठाइए यहाँ पे अच्छे से सुन लीजिए, कुछ वक्त कम है, बाद में बंद करने जा रहा हूँ। सब दोनों जगह आया हुक्म, ठीक है? इसकी जो एहतमाली और अकली सूरत निकलेंगी वो निकलेंगी चार। कैसे? कि हुक्म से मुराद नस्बत हुक्म या हो, या हुक्म से मुराद क्या होगा इकाए नस्बत या ये दो ही कंडीशन है ना भाई, हुक्म के दो ही माने आते हैं जो पीछे आप पढ़ चुके हो। तो यह तो दोनों ही जगह हुक्म से क्या मुराद लिया जाए, नस्बत हुक्मिया मुराद लिया जाए एक कंडीशन, या दोनों जगह क्या मुराद लिया जाए इकाए नस्बत या इंतजाय नस्बत, ठीक हो गई? अच्छा अब दूसरा दौर बना ली जो इख्तलाफी हो, पहले जगह क्या हो जाए, चलो जो भी इकाए नस्बत कर लें आए, दूसरी जगह क्या कर लिया आप, अरे इकाए नस्बत इंतजाय नस्बत दोनों एक ही है, मुस्बत बोल दिया खत्म, नस्बत हुक्मिया मुराद लेंगे, ठीक है? चौथी क्या कर लें आप, इसके अगेंस्ट कर लें, क्या कर लें आप, पहली जगह नस्बत हुक्मिया और दूसरी जगह इकाए नस्बत या इंतजार नस्बत, समझ में नहीं आ रहा है? चार निकलेंगे ना भाई, वल हुक्मी लिम्तिनाइल हुक्म, दो मरतबा आया लफ्ज़ हुक्म, तो दो मरतबा लफ्ज़ हुक्म क्यों लाए हैं उसकी वजह बयान करने जा रहे हैं, उसका फ़ायदा बयान करने जा रहे हैं कि दो मरतबा हुक्म लाने से हुक्म के दो माने की तरफ इशारा करना मकसूद है। पहली जगह हुक्म से मुराद है नस्बत हुक्मिया और दूसरी जगह हुक्म से मुराद क्या है इकाए नस्बत या इंतजाय नस्बत, ये सूरत मुतहक्क है। इसके अलावा तीन सूरत और बनती है, वो क्यों नहीं ले सकते हैं, इसलिए नहीं ले सकते, लेंगे तो ख़राबी लाजिम आएगी, वो ख़राबी क्या लाजिम आएगी आगे खुद बयान करने वाले हैं, पसंद में आ रही हम कुछ नहीं हॉल हो रहा है समझ। चलो आज यहीं पे मन करता हूँ, वक्त थोड़ा सा कम है, मैं मन करके कुछ समझने की कोशिश करता हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वक्त की किल्लत इस वजह से छोड़ रहा हूँ।